और महालक्ष्मी सेल्स आपके लिए तैयार है लेटेस्ट कंज्यूमर अप्लाइंसेस के साथ ब्रांडेड एयर कंडीशनर्स आपके लिए अवेलेबल है महालक्ष्मी सेल्स में एयर कूलर जो आपके पूरे घर में ठंडी हवा से आपके दिन को और खुशनुमा बनाए सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर डबल डोर रेफ्रिजरेटर इन्वर्टर बैटरी डीप फ्रीजर विजी कूलर एलईडी टेलीविजन टर्स बेस्ट ब्रांड्स के बेस्ट ऑफर्स के साथ आपके लिए अवेलेबल है महालक्ष्मी सेल्स में कल्याणी महानगर पालिके ने पंद्रह ऑगस्ट रोजी मांस विक्री वर घर बंदी विरोध हिंदू खाटिक समाज संघटने ने जोरदार विरोध नोद संघटनेतर्फे केडीएमसी मुख्यालयाबाहेर मोठमोठे बॅनर लावून या निर्णयाला मनमानी व हुकुमशाही असं संबोधण्यात बॅनरवर स्पष्ट लिहिण्यात आलाय की पंधरा ऑगस्टला मांस विक्री बंद हा महानगरपालिका प्रशासनाचा अन्यायकारक व पक्षपाती निर्णय ज्यामुळे मांस व्यावसायिकांच्या उपजीजीविकेवर परिणाम होणार आहे संघटनेचं म्हणणं आहे की अशा प्रकारचा निर्णय घेण्यापूर्वी संबंधित पक्षांशी चर्चा करणं आवश्यक असतं मात्र केडीएमसीने कोणताही संवाद न साधता हा आदेश लागू केलाय ऑगस्ट रोजी अर्थात स्वातंत्र्य महानगरपालिका हद्दीमध्ये सर्व प्रकारचे मांस विक्रीवरती त्या ठिकाणी बंदी लावलेली आहे मुळात महानगरपालिकेने त्यांचा हेतू या ठिकाणी स्पष्ट करायला हवा होता मांस विक्री स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्ताने मांस विक्रीवरती बंदी आणण्याचा त्यांचा हेतू काय मुळात महापालिका आयुक्तांना कल्याण डोंबिवली महानगरपालिकेमध्ये सर्व शाकाहारीच लोक हवेत का मांसाहारी लोकांनी कल्याण डोंबिवली महानगरपालिकेमध्ये राहू नये असं त्यांचं म्हणणं आहे का हे हेतू त्या ठिकाणी स्पष्ट केलं पाहिजे मुळात सरकारचं जे वागणं आहे सरकारचं राज्य सरकार असेल केंद्र सरकार असेल किंवा प्रशासकीय महापालिका आयुक्त असतील हे कुठेतरी हुकुमशाही लादण्याचा प्रयत्न करतायत एक प्रयत्न आहेत त्यांचा हे एक फक्त दगड फेकून बघतायत या निर्णयावरती जर महाराष्ट्रातील लोकं मराठी माणूस जर गप्प बसत असेल तर मग पुढे पुढची पुड़ ती पावलं टाकत पा जातील आणि या राज्यामध्ये आणि या कल्याण डोंबिवली महानगरपालिकेमध्ये हुकुमशाही लादण्याचा त्यांचा जे प्रयत्न आहे त्याच्या दिशेने हे लोक वाटचाल करत आहेत आम्ही शिवसेना उद्धव बाळासाहेब ठाकरे पक्षाच्या वतीने आणि तमाम खटिक समाजाच्या वतीने कल्याण डोंबिवली महानगरपालिकेच्या या निर्णयाचा तीव्र शब्दात निषेध करतो मोरेश्वर घोल पंधरा ऑगस्ट नोटीस को पंधरा ऑगस्ट नोटीस है बाकी इस नोटिस की वजह से हमारे पूरे खाटिक समाज में बहुत नाराज़गी है पंद्रह अगस्त खुशी का दिन है पंद्रह अगस्त स्वतंत्र दिन है वो अपने यहाँ पे त्यौहार के सरीका मनाया जाता है लेकिन त्यौहार होने के बावजूद यदि सब लोग अपने मनपसंद का खाना नहीं खा सकते तो क्या मतलब है कोई भी नगर पालिका इसके ऊपर पाबंदी नहीं लगा रही फिर कल्याण डोम्बोली महानगर पालिका क्यों पाबंदी लगा रही है इसके ऊपर इसके वजह से हम लोग यहाँ पे आज निवेदन देने के लिए आए थे तो आयुक्त तो साहब से तो मुलाकात नहीं हुई कल दोपहर में तीन बजे का हमें टाइमिंग मिला है उनसे मुलाकात करने का हमें उनसे यही अपेक्षा यह है कि वो अपना बंद पीछे ले परवेश शेख क्या कहना लेखेश चिकन दुकान के जो अल्टीमेट दिया गया बंद करने का आप लोग आंदोलन भी करना चाहेंगे बंद जो दिया गया है उसके बारे में तो अभी तक हमारा कुछ हमको कुछ समझ में ही नहीं आया है कोई बोलता है कि उन्नीस का जो कल्याण डोमोरी महानगर पालिका ने जो डिसीज़न लिए है उसके आधार पर ये बंद निकला है और बाकी तो कुछ अभी हमें मालूम नहीं कल तीन बजे का आयुक्त साहब से हमने आयुक्त साहब को मेमोरेंडम दिए हैं कल तीन बजे आयुक्त साहब से हमारी मीटिंग है उसके बाद में ही हमें सब इन बातों की मालूमत होगी बंद करने का ऐलान किया गया अगर वो आपको बंद क्या करना अब नोटिस तो आई है बंद का आह्वान भी किया गया है अगर कल की मीटिंग के बाद देखते हैं हम हमारे सभी समाज के जो हिंदू मुस्लिम खाटिक समाज के लोग हैं उनसे चर्चा करेंगे और उसके बाद में जो दिन में सप्ताह हो गया बहुमत से हम निर्णय आप यहाँ पंद्रह साल पंद्रह अगस्त का आंदोलन भी करना चाहिए मैं इस बात पे अभी आपको कोई बाइट दे नहीं सकता हूँ ये तो कल की मीटिंग के बाद ही मैं बता सकता हूँ आपको कि हम जो भी समाज डिसीजन लेगा वो चीज हम करेंगे स्थानिक पातळीवर या विरोधाला मोठी चर्चा रंगली असून आता सर्वांचं लक्ष केडीएमसी प्रशासन पुढे कोणतं पाऊल उचलतंय याकडे लागलंय कुणाल मात्रे स्वानंद मीडिया डोंबिवली ताज्या घडामोडींसाठी स्वानन न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा